गाइस, क्या आपने कभी सोचा है कोई ऐसा पक्षी जो उड़ने पर आवाज ना करता हो? इस वीडियो में देखिए, सबसे पहले एक कबूतर को उड़ाया जाता है और कबूतर के पंखों की आवाजें आती हैं और फिर एक और पक्षी को उड़ाया जाता है, मगर मुझे उसका नाम नहीं पता। अगर आपको पता होगा तो कमेंट में जरूर बताना। और फिर लास्ट में उल्लू को उड़ाया जाता है, जो कि काफी शांति के साथ उड़ता है और बिल्कुल भी आवाज नहीं आती है, जैसा आप सुन सकते हैं। अगर वीडियो थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।